अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये मेरी फैमिली है। तो यहाँ पर ना ये वादी जिन में सऊदी अरेबिया में वादी जिन में आए हुए हैं। तो ये देखें, इधर एक बिल्ली आई थी हमारे पास। यहाँ के जानवर इतने हैं ना कि वो आपके पैरों में आ जाते हैं, उड़ते नहीं हैं। कबूतर हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पर। ये वादी जिन की पहाड़ियाँ हैं पीछे। ये पीछे यहाँ पर हमारे पास कैट आई थी तो हमने इसे दूध दिया। तो आज की वीडियो मेरी इतनी ही। मैं आपको मिलूँगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।